दोस्तों यहाँ पर बूढ़ी दादी को बहुत भयंकर वाली गर्मी लग रही थी, तब वह अपनी झाड़ू से ही हवा करने लगती है। तब ये सब उसका पोता देख लेता है और उसके लिए कुछ बनाने की सोचता है। और अपने मोबाइल में टेम्परेचर देख रहा है तो बहुत ज़्यादा होता है। तो वो पहले तो कुछ लकड़ी के टुकड़े ले लेता है और उनको छीलने और काटने लगता है। दोस्तों लड़का ऐसी चीज़ बनाने वाला जिससे बूढ़ी दादी तो खुश होगी, साथ में आप भी खुश हो जाओगे। दोस्तों लड़का पेंसिल से उस पर डिज़ाइन बनाकर उसको काटने लग गया है। पर आपको इससे पहले पता हो कि ये क्या बनाने वाला है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। अगर नहीं पता तो हम बता देंगे। पर दोस्तों उससे पहले आप वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। दोस्तों अब तो आपके समझ आ गया होगा लड़का क्या बनाने वाला। इसने तो अपनी बूढ़ी दादी के लिए इलेक्ट्रिकल फैन बना दिया। दोस्तों इस लड़के के लिए एक लाइक तो बनता है।